मालिकटी जितेबाला ता गार्लफ्रेंड सहित काटी बसीला से चाकरानी आसला तो देखिकी आश्चर्य से कहला तू ये कहीं आसु तू तो समस्त घर को जाऊँ से समय से मालिकटी आश्चर्य होला से कहला कि मो गार्लफ्रेंड को तू एमती कहीं कहलु से कहला कि जल्दी क्षमा माग तापर से चाकरानी कहला कि ना मु क्षमा मागी पारिनी एमतीका स्त्री लोक को तापर से झीटी रागिगला से कहला कि अरे मत कहीं एमती कहूँ मुझे तो तोते चिन्हनी कि जानी से समय से कहला कि देख तुम चाकरानी मत केमी जवाब दौची से समय से लोकटी कहला कि अरे तू क्षमा माग न तो चाकरी बाहर करदेवी से समय से झीटी कम छाड़ी चलीगला से समय से झीटी जा भाई को सब सत कथा कहला कहला कि भाउज एमती कर सांगमान भाउज सहित भाई कर कौन भिडटी देखा पूर्व इंडियन आर्मी को भल पाते भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स आई लव माय इंडिया लिखिक निश्चय सेंड कर शेष से झीटीर बॉयफ्रेंड आसीगला तो स्वामी घर बाहर करदेला।